गाइस व्हाट्सअप, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ सब लोग खुश होंगे। वीडियोस अब मैं नहीं बनाऊंगा, बहुत कम बनाऊंगा, क्योंकि मैं आप लोग तो मोटिवेट हो जाते हो पर मैं डीमोटिवेट हूँ वीडियोस के व्यूज़ की संख्या की वजह से, क्योंकि उतने व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, उतने लोगों तक ये पहुँचती नहीं है। तो मेरे मतलब वीडियोस बनाने का मुझे नहीं लगता कि कोई अच्छा फ़ायदा होता होगा, क्योंकि जब तक अप्रिशिएटिव नहीं होता काम तब तक काम करने में मज़ा नहीं आता। हाँ, लेकिन मैं जो भी इम्पोर्टेंट रहेगा मैं आपको बताते रहूँगा। जैसे आज इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट ये है कि ग्रुप डी वालों, आपका फ़ोटो दोबारा अपलोड करने का टाइम आ गया है। फ़ोटो दोबारा अपलोड कर सकते हो। कलाकार मत बनना, फ़ोन से अपलोड करने की कोशिश मत करना। और हो सकता है कि किसी का फ़ोटो सबमिट भी हो गया हो लेकिन फिर भी उसके फ़ोन पे मैसेज आ गया हो कि आपका फ़ोटो रिजेक्ट है। तो ऐसे लोगों के लिए मैं बोलूँगा कि आप फ़ोन पे ना चेक करें कि आपका फ़ोटो रिजेक्ट हुआ है कि नहीं, आप कंप्यूटर पे जाएँ, क्योंकि फ़ोन पे स्क्रीन छोटी होने की वजह से वो आधा ही पार्ट लिखा हुआ आता है कि आपका फ़ोटो रिजेक्ट है। वो ये नहीं लिखा होता, वो लिखा होता है कि जिनका भी फ़ोटो रिजेक्ट है सिर्फ उन्हीं के लिए ये वेबसाइट खुलेगी। जब आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालोगे तो ये उन्हीं के लिए खुलेगा जिनका फ़ोटो अमान्य है। तो मैं गुजारिश करूँगा कि सभी लोग अपना कंप्यूटर पे जाके चेक करें, और जिनका फ़ोटो अमान्य था वो कंप्यूटर वाले से ही भराएं। लगभग 50 KB की फाइल है फ़ोटो की, उसको अपलोड करना है। ठीक है, पहली तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है आपके लिए, ग्रुप डी वालों के लिए। अब ALP वालों के लिए एक तगड़ी वाली खुशखबरी ये है कि कितने कितने नंबर का क्या क्या आएगा ये अभी तक रिवील नहीं किया था रेलवे ने, लेकिन अब रिवील कर दिया है। मैं शायद लिंक में मिलेगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। RRB की वेबसाइट से नोटिस है। लिंक में कुछ ज़्यादा वैसा दिया नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या दिया है। उसमें दिया है 20 नंबर का मैथ पूछेगा, 20 ही नंबर का साइंस पूछेगा, यानी कि 20 20 नंबर के मैथ पूछेगा। सबसे ज़्यादा जो पार्ट है वो 25 नंबर का, वो है रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग। सबसे ज़्यादा वो रीजनिंग पूछेगा। हाँ, रीजनिंग पूछेगा 25 नंबर की। और फिर 10 नंबर में उसने 10 नंबर उसने बचाए हैं किस लिए? करंट अफेयर और जनरल अवेयरनेस के लिए। देखो, जनरल अवेयरनेस में आती है, करंट अफेयर तो आपको पता है, लेकिन जनरल अवेयरनेस में आती है जो जनरल जो जीके बन जाती है, जैसे पहली महिला या फिर सबसे कम उम्र का जो गोल्ड पोस्ट में अभी अनिल खानवाल जी ने खेला था, ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो वो भी एक जीके की श्रेणी में ही आते हैं। तो अब आपको समझ लेना है कि आपको कहाँ ध्यान देना है। जो करंट की जीके बनती है उस पर ध्यान देना है, करंट अफेयर पे ध्यान देना है। 10 नंबर का है दोनों पोर्शन। 25 नंबर का रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी है, उस पर ज़्यादा ध्यान देना है। 20 नंबर की मैथ है और 20 ही नंबर की साइंस है। फिर से सुनो, 20 नंबर का मैथ है, 20 नंबर की साइंस है, 25 नंबर का मेंटल एबिलिटी और रीजनिंग है, 10 नंबर की आपकी करंट अफेयर और करंट जीके, जिसको मैं जनरल अवेयरनेस बोलते हैं, जीए जीएस, वो है। इसी तरीके के ग्रुप डी का भी आएगा, लेकिन ग्रुप डी वालों आपको भी समझना चाहिए कि आपको क्या करना है। आपको भी रीजनिंग, करंट अफेयर और साइंस इस तरीके से आपको, आप इसके आधार पर अनुमान लगा सकते हैं कि आपका कैसा हो सकता है। आपको भी इसी की तरीके से तैयारी करनी है। और अब आप लोग बहुत लिखते हो कमेंट में कि वीडियो नहीं डाल रहे हो, उसके लिए धन्यवाद, आप मेरा वेट करते हो। लेकिन मैं आपको, मैंने आपको लास्ट टाइम बोल दिया था कि मैं डेली वीडियो दूंगा, लेकिन इसका कोई औचित्य नहीं है। बहुत टाइम लगता है। आपको लगता है कि बस कैमरा ऑन किया, कहीं से कोई न्यूज़ मिली और बंदे ने डाल दी। ऐसा कुछ नहीं है, बहुत मेहनत कर लगती है। एक फ़ोन में वीडियो बनाकर उसको मतलब देखना, फिर उसको अपलोड करना, डाटा MB, टाइम, बहुत टाइम लगता है। इतने में तो मैं अपने लिए बहुत सारी पढ़ाई कर सकता हूँ, बहुत पढ़ सकता हूँ, लेकिन अब अप्रिशिएट ही नहीं है मेरा काम, तो मुझे नहीं लगता कि मैं रोज़ रोज़ आके अपना टाइम व्यर्थ करूँ। हाँ, जैसे आज की कोई इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ऐसा कुछ भी इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको दूंगा। अब शायद आपको हफ्ते में एक वीडियो मिले या 2 दिन में एक मिले, या फिर आपको डेली भी मिल सकती है, रैंडमली है। जब भी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी आपको मिल जाएगी। प्लीज़ अगर अप्रिशिएट करोगे, मुझे लगेगा कि हाँ, बहुत सारे लोग यार देख रहे हैं, शेयर हो रहे हैं मेरे वीडियोस, इधर सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग इसको देख रहे हैं, दोस्तों में अपने बता रहे हैं, और मुझे संख्या अगर बढ़ती हुई दिखेगी तो ही मैं डेली वीडियो सबको अपलोड करूँगा। क्योंकि अब देखो टाइम बहुत कम है, डर सबको लगता है, सिलेक्शन सबको चाहिए, पढ़ना सबको है। अब अगर मैं वीडियोस बना रहा हूँ, खाली फोकट टाइम बिता रहा हूँ और वो वीडियोस उतना देखे भी नहीं जा रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता, मैं तो खाली के लिए अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। और हाँ, जिनको ज़रूरत है, ऐसा नहीं है कि मैं मतलब बिल्कुल ही बंद कर रहा हूँ। इम्पोर्टेंट चीज़ तो मैं बता रहा हूँ, जैसे आज की इम्पोर्टेंट है ये मैंने बता दिया। ये मुझे कल ही डालना चाहिए था, लेकिन मैंने कल नहीं डाला। मैंने ये सोचा था कि नहीं, अब मैं वीडियोस ही नहीं बनाऊंगा, लेकिन जब मैं कमेंट पढ़ रहा हूँ कि आप लोग रोज़ पूछ रहे हो कि वीडियोस क्यों नहीं बना रहे हो, तो मुझे लगा कि नहीं यार, इंपॉर्टेंट चीज़ है। कई लोग मेरे भरोसे ही बैठे रहते हैं,
उनको पता है कि मैं आऊँगा वीडियोज़ के माध्यम में कुछ लेके आऊँगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँगा, तो मैंने इसलिए बताया और आगे भी ऐसे ही बताता रहूँगा। कुछ भी स्पेशल न्यूज़ होगी, नोटिस होगा रेलवे के रिगार्डिंग या फिर कुछ यूनिक छुपी हुई चीज़ होगी, मैं ज़रूर उसको वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दिखाऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आने चाहिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर अब तक मैंने जितने भी 1 महीने लगभग 1 महीने से मैं जितने भी वीडियोज़ डाल रहा हूँ, कोई भी वीडियो ऐसा नहीं है कि 10-12 हज़ार लोगों तक पहुँची। ज़्यादा से ज़्यादा 1000, 2000, 3000 लोग। और वहीं मैं देखता हूँ जो फर्जी वीडियोज़ बनाते हैं उनको 70-70 हज़ार, 1-1 लाख, 1.5 लाख, 2-2 लाख तक व्यूज़ आते हैं। तो देख के थोड़ा सा डीमोटिवेशन आ जाता है दिल में कि यार देखो ये लोग तो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, दिल से कोई चीज़ बता भी नहीं रहे हैं, फिर भी लोग इनको इतना पसंद करते हैं। यहाँ दिल से इतना बता रहा हूँ लेकिन फिर भी कोई इतना पसंद नहीं करता, इतना अप्रिशिएट नहीं करता, तो फिर दिल नहीं करता कुछ करने का। लेकिन खैर छोड़ो, इम्पोर्टेंट चीज़ है, मैं आपको बताते रहूँगा। आपका साथ नहीं छोड़ूंगा, जो लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं और जो लोग मुझे अभी देख रहे हैं, हाँ आप जो मुझे देख रहे हो, आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी, कोई भी न्यूज़ होगा, नोटिस होगा, जो लोग कमेंट करते हैं उनको, उनके साथ तो मैं जुड़ा ही हूँ। उनको मैं रात बिरात कभी भी कमेंट दे देता हूँ जैसे टाइम मिलता है। आज की वीडियो में इतना ही। शेयर करो, लाइक करो और सब्सक्राइब जरूर करो यार, हेल्प करो। सब्सक्राइबर भी इतने कम मात्रा में है, बेइज्जती होती है, ऐसा लगता है कि मैं कर क्या रहा हूँ, मैं मतलब मैं कुछ कर ही नहीं रहा हूँ, ऐसा लगता है। इतने सब्सक्राइबर तो उनके बढ़ते हैं जो खाली पीली कुछ एक बना के डाल देते हैं फर्जी। मैंने तो कोई भी फर्जी काम नहीं किया, फिर भी इतने कम सब्सक्राइबर। कोई बात नहीं। जय हिंद, वंदे मातरम।